एक पार्क में रेंचो नाम का कुत्ता रहता था। छोटे मोटे काम करके वो अपना पेट भरता था। उसी पार्क में मौजी नाम का लड़का आता था। रेंचो और मौजी दोनों खेलते थे। दोनों पक्के दोस्त बन गए थे। एक दिन खेलते खेलते मौजी स्विमिंग पूल में गिर जाता है। उसे तैरना नहीं आता और रोने लगता है। रेंचो उसकी आवाज़ सुन के आता है और उसे बचा लेता है। बाहर आने के बाद रेंचो और मौजी दोनों गले मिलके रोते हैं, पर ये खुशी के आंसू थे। इस समय पता चलता है कि हमें दोस्तों की मदद करनी चाहिए।